غار حرا میں پہلا پیغام کیا تھا؟ اقرا. اس امت کا پہلا پیغام اقرا اور یہ امت لا تقرا. اقرا کی امت پڑھو کی امت پڑھتی نہیں ہے, پڑھو کی امت پڑھتی نہیں ہے. یاد رکھو نبی کی سیرت کا پیغام ہے, اگر تم اپنے آپ کی حفاظت چاہتے ہو, تمام مسائل کا حل چاہتے ہو, پڑھو اقرا پڑھو. کیا پڑھنا میں آگے انشاءاللہ بتاؤں گا. ان الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم, من همزه ونفخه ونفثه. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام, إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا, يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في سورة الجمعة, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. حاضرین جمعہ, پردہ نشین خواتین ملت, خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورۃ الجمعہ کی دوسری آیت پڑھی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت, انسانیت کو درپیش تمام طرح کے مسائل کا حل اور سلوشن قرار دیا ہے. آج کی دنیا کے جو مسائل ہیں, انسانیت کو جو مسائل درپیش ہیں, جو پرابلمز ہیں, یہ سارے مسائل کا حل اور تمام پرابلمز کا سلوشن سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ چیز میں آج آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. ربیع الاول کے مناسبت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے جھروکے سے ہم نے جمعہ کے خطبات میں مختلف پیرائے میں, مختلف انداز میں, مختلف گوشوں کو معلوم کیا ہے. انہی میں سے ایک اہم پیغام ہے کہ انسانیت کو درپیش تمام مسائل کا حل سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آئیے اس دعوے کو دلیل سے ثابت کرتے ہیں. خود اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں فرمایا, هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم, وہی اللہ ہے جس نے
उम्मी लोगों में एक रसूल को भेजा है, उम्मी लोगों में उन्हीं में से एक रसूल को अल्लाह ताला ने मबऊस किया है। हुवल्लज़ी बअथ फिल उम्मीयीना रसूलन मिनहुम, रसूल की बिअसत के बाद, रसूल की रिसालत के बाद, रसूल की नबूवत से सरफराज होने के बाद अरब का हाल क्या हुआ? सारे मसाइल का हल उनको मिल गया। हुवल्लज़ी बअथ फिल उम्मीयीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयाती, अल्लाह की आयतों को तिलावत करके सुनाते हैं। यतलु अलैहिम आयाती वयुज़क्कीहिम, उनको पाक साफ करते हैं, शिर्क बिदात और खुराफात से पाक साफ किए, बद अखलाकी और बद किरदारियों से पाक साफ किए, सूदखोरी जिनाकारी से पाक साफ किए, डाका डालना रहजनी से पाक साफ किए, जिनाकारी बेहयाई से पाक साफ किए, सूदखोरी सूदी कारोबार से पाक साफ किए, आपसी खून खराबा से पाक साफ किए, और एक दूसरे पर जुल्म ज्यादती कर रहे थे उन सब से पाक साफ किए। एक लफ्ज में कहा जाए, हर तरह के मसाइल और हर तरह के प्रॉब्लम, हर तरह की बुराइयों का खातिमा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है। इज़्ज़कीहिम वयुअल्लिमुहुमुल मुहुमुल किताबा वल हिकमा, और वो नबी आपको अल्लाह ताला की किताब और हिकमत की तालीम देते हैं। वइन कानू मिन क़ब्ल लफी ज़लालिम मुबीन, और यकीनन इससे पहले ये सारी इंसानियत खुली गुमराही में पड़ी हुई थी, मसाइल से दो चार थे, प्रॉब्लम में मुब्तला थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सब के मसाइल का हल पेश किया है। हाजरीन, आइए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत क्या है हम मालूम करते हैं, मौजूदा हालात क्या है और उसका सलूशन क्या है इंशाल्लाह मालूम करेंगे। हाजरीन गिरामी, आइए सबसे पहले प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को हम मालूम करते हैं। नबी ने फरमाया, जब जिंदगी में दुख सताएं, परेशानी और तकलीफ आए, मेरी सीरत को याद कर लेना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को चलो याद करते हैं, मुख्तसरन मालूम करते हैं, और सीरत में फिक्हुस सीरा होना चाहिए। नबी की सीरत से, नबी की बायोग्राफी से और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सवाने से आपकी जिंदगी से हमें इबरत हासिल करना चाहिए, क्योंकि आपको अल्लाह ताला ने मुअल्लिम बनाकर भेजा है, आपको एक बेहतरीन आइडियल और मॉडल बनाकर भेजा है। लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में जब पैदा हुए, आज से तकरीबन 1500 साल पहले, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 रबीउल अव्वल इसी महीने की 9 तारीख को पीर के रोज मक्के में पैदा हुए। अरब की सरजमीन वो मक्का है जो दुनिया के सेंटर में है, दुनिया की माँ है, उम्मुल कुरा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश वहां होती है। अगर दरमियान में रोशनी हो, लाइट हो, सारी तरफ चार चार जारिम हर तरफ इक्वलिटी के साथ ये रोशनी फैलती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए, अरब का हाल क्या था? आप बुराइयों की जो लिस्ट सोच सकते हो और बना सकते हो, बनाते चले जाओ। जितनी बुराइयां आपके दिमाग में आए सब लिखते चले जाओ। सारी बुराइयां अरब के अंदर पाई जाती थी, कोई बुराई ऐसी नहीं थी। चाहे वो अकीदे की खराबी हो, शिर्क हो, कुफर हो, बिदात हो, खुराफात हो, जुल्म ज्यादती हो, रहजनी हो, डाका डालना हो, चोरी करना हो, जिनाकारी हो, शराब नोशी हो, जुल्म ज्यादती है, गरीबों का हक दबाना है, यतीमों के साथ बुरा सलूक करना है, कमजोरों के हक दबाना है, जालिम का जुल्म सितम हो, हर तरह की बुराइयां पाई जाती थी। इंसान नहीं, इंसान से गए गुजरे हो चुके थे। वह इनकानो बिन कबलो लफी दलालिम मुबीन, खुली गुमराही में पड़े हुए थे ये सारे के सारे इंसान। अल्लाह के रसूल ऐसे वक्त में तशरीफ लाते हैं। आपकी विलादत के बाद जो बरकात का नुजूर और सुदूर हुआ, आपने गाहे बगाहे सुना है। आपके वालिदा ने ख्वाब देखा कि नूर का टुकड़ा आके मेरे गोद में गिरा, सारी दुनिया को रोशन किया है। अरब के तरीके के मुताबिक गांव देहातों में बच्चों को दूध पिलाने के लिए भेजा जाता था। गांव देहातों से बहुत सारे अफराद आए और मक्का जो शहर था उस जमाने से बच्चों को ले जाने के लिए सब बच्चों को ले लिए, लेकिन एक दुर्र यतीम है, दुर्र यतीम को किसी ने लिया नहीं है। ये क्यों? इसलिए कि यतीम बच्चा है, इसके घर वाले क्या मुआवजा देंगे, इसीलिए किसी ने लिया नहीं। और अल्लाह का करना ऐसा हुआ, हलीमा सादिया को कोई बच्चा मिला नहीं,
मिला नहीं तो भागते चोर के लंगोटी से ही, यानी जो भी मिले हाथ को चलो वही ले लो, खाली हाथ जाने से चलो ये यतीम बच्चे को ही लेके चले जाते हैं। उन्होंने ये सोच के जब गोद में उठाया, हलीमा का कहना था मैंने गोद में लेते ही अजीब कैफियत महसूस की, पता नहीं कौन सी कैफियत थी। हमारा हाल ये था कि हमारे इलाके में कहस ज्यादा था और खाने को खाना नहीं, पीने को पानी नहीं, जानवरों के थनों में दूध नहीं, हमारे घर में फाका था। हम यहाँ शहर आए थे कुछ मिल जाए हम लोगों को। उसके बाद हद ये थी कि हमारी जो ऊंट, हमारी जो गधी थी जिसमें सवार होकर हम आए थे, चल नहीं सकती थी, सबसे पीछे पीछे आ रही थी। मुश्किल से हम मक्का पहुंचे, लेकिन वापसी में सारे लोग चले गए, मुझे आखिर में ये बच्चा मिला। मैं गोद में लेके जब गधी पे सवार हुआ, अल्लाहु अकबर, वो गधी नहीं, तेज रफ्तारी के साथ भागने लगी। सही बुखारी का वाकया सुना रहा हूँ, कोई किस्से कहानी, कोई जो है अफसाना नहीं सुना रहा हूँ आपको। कहा कि तेज रफ्तारी के साथ गधी भागने लगी, सबसे आगे निकल गई। सबने कहा हलीमा ये वही गधी है जिसपे सवार होके तुम आई थी, क्या माजरा है। घर पहुंचते हैं देखते हैं कि सारे बकरों के थनों में दूध भरा हुआ है। अल्लाह अकबर, हमने कई सालों में पहली बार शिकम सैर होके पिया, सारे बच्चों ने पिया, हम भी पिए और इत्मीनान से उस रात सोए हैं। बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये नबी के बरकात का सुदूर है मेरे भाइयों। और क्या क्या मैं आपको गिनाऊं, आपको ये पढ़ना चाहिए नबी की सीरत। हाजिर निगरामी, फिर बकरों को चराने के लिए हलीमा सादिया के बच्चों के साथ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाया करते थे। हाँ, जाया करते थे। आपका सीना चाक किया गया। अल्लाह अकबर, आपकी सीरत देखो, आज के साइंस टेक्नोलॉजी फेल है आपके सामने। उस जमाने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ओपन हार्ट सर्जरी हुई है और कोई दाग नहीं, कोई धब्बा नहीं, खून का एक खतरा नहीं है। मेडिकल साइंस कयामत की सुबह तक तरक्की करने, नबी की सीरत से इबरत हासिल करना पड़ेगा, नबी के मुकाम को पहुंच नहीं सकती है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाती है माँ हलीमा सादिया के सारे लोगों के जानवर भूखे प्यासे वापस आते थे क्योंकि घास नहीं है, हमारे जानवर पेट भर के शिकम सैर होके लौटते थे। सब पूछते थे हलीमा कहां चराते हो, तुम्हारे बच्चे कहां इन बकरों को चराते हैं। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकात है मेरे भाइयों। हाजरीन गिरामी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बड़े हुए, आपका ये तरीका था। नौजवान नस्ल के लिए पैगाम है, आप जब थोड़े बड़े हुए, आपके चचा अबू तालिब की किफालत में थे, आप यतीम थे, आपकी वालिदा का इंतकाल हो चुका था। आपने ये सोचा खुद मेरे चचा के बहुत सारे बच्चे हैं और मेरे चचा बड़े परेशान हाल है, चलो मैं चचा का हाथ बटाऊं। हाँ नौजवानों याद रखो, तुम बुलोगत को पहुंच गए हो, बाप आप तुम पर खर्च करना जरूरी नहीं है, कमाने की फिक्र करो, कोशिश करो, यहां वहां पर जवानी को मत बिताया करो। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सीरत है, फिक्र सीरा आप हासिल करें। मैं क्या क्या आपको मुख्तसर वक्त में बताऊं, बहुत सारी बातें मेरे जहन में है, अल्लाह करे मैं पेश कर पाऊं। हाजिर निगरामी, उसके बाद आप अपने चचा के साथ तिजारत और कारोबार के लिए साथ में गए, बीच रास्ते में देखे सब दो धूप में तप रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बादल के टुकड़ा साया किया हुआ है, जहां जहां भी रेगिस्तान में जा रहे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बादल का टुकड़ा साया दे रहा है। अल्लाह अकबर, आपकी मुलाकात उस वक्त एक यहूदी पादरी से होती है, उन्होंने देखकर कहा, एक ईसाई पादरी से होती है, उन्होंने देखकर कहा कि इनको लेकर मत जाया करो वह यहूदियों के सरजमीन पे, यहूदी लोग इस बच्चे को मार देंगे, क्योंकि इसके अंदर मैं वो सारे औसाफ देख रहा हूं जो आखिरी नबी के अंदर है। अल्लाह अकबर, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदाकत और अमानत के, दयानत और दीनदारी और अमानत और सदाकत का चर्चा सारे मक्के में, सारे अरब में आम हुआ। और खदीजा, अल्लाह अकबर, खदीजा जिन्होंने इससे पहले कितने लोगों ने पेशकश किया कि आपसे निकाह कर लेंगे, मालदार तरीन खातून है, आपके बारे में पता चला, आपको तिजारत और कारोबार के लिए भेजे, अल्लाह अकबर, आज तक उतना मुनाफा किसी ने कमा के नहीं दिया जितना मुनाफा कमा के दुर्र यतीम, आमीना के लाल, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया है।
उसके बाद साथ में जो गुलाम था मैसरा उसने ये बयान किया अल्लाहु अकबर, बादल का टुकड़ा सायाबान था और नबी को हमने कभी झूठ कहते हुए नहीं देखा। सारी अमानतदारी और दियानतदारी, किसी के बारे में मालूम करना चाहते हो उसके साथ कारोबार करके देखो, मुआमला करके देखो, उसके साथ जो है सफर करके देखो, पता चल जाएगा कितने का आदमी है। आज अच्छे अच्छे आदमी का लकवे में तकवा मार देता है जब मुआमला उससे किया जाता है, जब कारोबार उससे किया जाता है। नबी के बारे में गवाही दी कि बिल्कुल अमानतदार है। अल्लाह अकबर, अमानतदारी दियानतदारी का चर्चा सारे मक्के में आम हुआ और आपको उस वक्त के कुफार और मुशरिकीन ने सादी को अमीन का लकब से सरफराज किया है। अल्लाह अकबर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिकमत वाला एक फैसला देख ले। मक्के काबा एक मर्तबा सैलाब आया और तकरीबन जो इमारतें ढा गई थी, उसके बाद उसको असरेनो तामीर किया गया। आपकी नबुवत से पहले का वाकिया है और हजरत अस्वद को वहां से उठा के रखा गया। काबे की तामीर जब हो गई उसके बाद अब आपस में लड़ने लगे लोग। क्यों? हर कबीले का सरदार कहता ये शरफ मुझे मिलना चाहिए, हजरत अस्वद को उठा के मैं रखूंगा। लड़ने लगे आपस में। साहब ने कहा कि चलो आखिरकार ये जो दुर्र यतीम सादी को अमीन का फैसला हम सब तस्लीम करेंगे। अल्लाह अकबर, छोटा बच्चा क्यों आखिरी नबी की तात होना है? दिखाओ कायनात में कोई ऐसा बच्चा है जिसके गवाही और जिसका फैसला वक्त के बड़े बड़े सुरमाओं ने मानने के लिए तैयार हुआ है। उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये तय हुआ, असल में ये तय हुआ कि कल सुबह सवेरे सबसे पहले जो मैं काबे में दाखिल होगा उसका फैसला मान लिया जाएगा, वही हजरत अस्वद उठा कर रखेगा। आकर देखे सबसे पहले प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं। सबने कहा हम सादी को अमीन के फैसले पर राजी हैं। अल्लाह के रसूल चाहते ये शरफ खुद ले लेते, लेकिन नहीं, नबी के उस्सते ज़र्फ़ी देखो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा एक चादर लाओ, चादर बुलाया, मंगवाया, चादर मंगवाई। उसके बाद आपने हजरत अस्वद को उठाकर चादर पर रख दी और उसके बाद का सारे कबीले के सारे सरदार आए और आने के बाद चादर को पकड़ के उठा के ले जाएं, सबको ये मिल गया। अल्लाह अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इख्तलाफात से लोगों को बचा लिए। हाजिरी निगरामी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के मक्के के माहौल से बड़े परेशान हाल थे। कैसे आगाज करें, कहां से शुरू करें? यह ऐसा खतरनाक माहौल था, बुराइयों का अड्डा और जड़ था कि उस वक्त के सुपर पावर लोग हर एक को अपनी हुकूमत में शामिल करना चाहते थे, लेकिन कैसर और किसरा ये सोचते थे ये मक्के मदीने के लोगों को हम हुकूमत में शामिल नहीं करेंगे। क्यों? इनको हद्दे हुकूमत में ले लेना आ बैल मुझे मार की तरह है, ये कीचड़ में पत्थर फेंकने की तरह है, जरूरत नहीं उनको, अपने तय रहने दो। ऐसे वक्त में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की वहदानियत को पहचानते हैं, गार हिरा में जाके बैठ जाते हैं 10 दिन 15 दिन 20 दिन और ये सोचते कि भाई कैसे आगाज करें, कैसे उनको समझाएं, लोगों कौम की फिक्र किया करो, कौम की हर हमदर्दी होनी चाहिए। ये नबी की सीरत है, नबी का पैगाम है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस मौके पर, अल्लाह अकबर, खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा आपसे मुतासिर होके आपसे निकाह कर ली है। निकाह कर लेने के बाद सारी दौलत लुटा दी है, हर औरत के लिए पैगाम है खदीजा के जरिए से। उसके बाद हाथ से तोशा तैयार करके आज कुछ खवातीन जो आलिमा हैं और बड़े बड़े कंपनियां खोल के आलिमों का उलामा का चोली ओढ़ने के बाद लोगों का पैसा लूट के आज गैरों के झोली में जाके बैठ के ये कहती है, कहां लिखा कि औरत खाना पकाना है? कहां लिखा है? अरे तुमने पढ़ा नहीं, आलिमा का लकब तुमने ले लिया है, जाओ जाके पढ़ो नबी ने क्या कहा है। सही बुखारी की हदीस है, नबी के इस पैगाम में देखो खदीजा, अल्लाह ने कहा हादी खदीजा तत, ये खदीजा आ रही हैं, उनके हाथ में माह इदामुन व ताम, उनके एक हाथ में सालन है, दूसरे हाथ में खाना है, खुद तैयार करके खाना पका के शौहर के लिए पहाड़ चढ़ के पहुंचा रही है। अल्लाह अकबर, याद रखो मैं ये तो कहता हूं, आज तक दुनिया की कोई औरत कोई बीवी अपने शौहर के लिए वो काम नहीं कर सकती है जो खदीजा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने किया है। अल्लाह अकबर, खदीजा
अपने हाथ से तोशा तैयार करके पहाड़ चढ़ के तोशा पहुंचा कर आती थी और एक हर्फ शिकायत नहीं है। आजकल की बीवियां शौहर अगर आधा घंटा एक घंटा लेट आए तो पता नहीं इतने शिकवे शिकायत शुरू हो जाती है, या 10-15 दिन बैठ जाते एक लफ्ज हर्फ शिकायत नहीं। और ये भी है कि मैं तुम्हारे घर में काम करने आई, मैं बड़े बाप की बेटी हूं, मैं ये हूं वो हूं, खदीजा से बढ़ के नहीं है। तुम्हारी मालदारी खदीजा के सामने कुछ नहीं है, तुम्हारे बाप की दौलत खदीजा के सामने कुछ नहीं है। अल्लाह अकबर। लेकिन ये खदीजा है रदी अल्लाह अन्हा वर्दा। देखो अल्लाह को ये अदा इतनी पसंद आ गई, जब खदीजा सालन तैयार करके पहाड़ चढ़ रही थी अल्लाह ने अर्श अजीम से जिब्राइल को भेजा, जाओ जाकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहो अल्लाह ताला खदीजा को अपना सलाम पेश कर रहा है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, क्या मुकाम है मेरे भाइयों। और जिब्राइल ने कहा मुझसे भी रहा ना गया, मैंने भी कहा मेरा भी सलाम खदीजा को पहुंचा देना है। रब कायनात अर्श अजीम के रब के सलाम और तमाम फरिश्तों के सरदार के जरिए से इंसान और नबियों के सरदार के पास, अल्लाह अकबर। और अल्लाह ने यह पैगाम दिया, कहा कह दो खदीजा से अल्लाह ने जन्नत में तुम्हारे लिए महल बना दिया है। अल्लाह अकबर। हाजरीन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहले वही नाजिल होती गारे हिरा में। गारे हिरा में पहला पैगाम क्या था? इकरा। इस उम्मत का पहला पैगाम इकरा, और ये उम्मत ला तकरा। इकरा की उम्मत पढ़ो की उम्मत पढ़ती नहीं है, पढ़ो की उम्मत पढ़ती नहीं है। याद रखो नबी की सीरत का पैगाम है, अगर तुम अपने आप की हिफाजत चाहते हो, तमाम मसाइल का हल चाहते हो, पढ़ो इकरा पढ़ो। क्या पढ़ना मैं आगे इंशाल्लाह बताऊंगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का यह पैगाम है मेरे भाइयों, आप पर पहले वही नाजिल हुई, घबराते हुए परेशान हाल आपसे कहा गया इकरा। नबी ने कहा मा अना बिकारी, मुझे पढ़ना नहीं आता है। बताओ नबी का यह उज्र कबूल हुआ, मुझे पढ़ना नहीं आता? नबी की उम्मती हो तुम्हारा ये उजर काबिले कबूल नहीं होगा, मुझे लिखना पढ़ना नहीं आता नहीं चलेगा। फरिश्ते ने एक्सक्यूज कबूल किया? नहीं किया। पढ़ना पड़ेगा और उसके लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा, सीने से दबोया, हाँ तब जाके इल्म आएगा। चूशमा अस्पाए इल्म बायद गुदाक, बे इल्म ना तवा खुदारा शनाक। फारसी का शायर शेख सादी कहते हैं कि देखो इल्म के पीछे तुम ऐसे पिघल जाओ जैसे मोमबत्ती, मोमबत्ती पिघल जाती है, क्योंकि बे इल्म खुदा को पहचान नहीं सकता है, रब को पहचान नहीं सकता है। इकरा के आम पैगाम को लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ते हैं और आप वापस आते हैं। खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से अर्ज करते हैं मुझे अपनी जान का खदशा हो रहा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खदीजा ने संभाला, ये बीवी का रोल होना चाहिए। हाँ खदीजा ने कहा कि देखो अल्लाह आपको जाया नहीं करेगा, क्यों? इसलिए कि बेकसों के हमदर्दों के परेशान हमदर्द हो, परेशान हालों के मजबूरों के गरीबों के आप मुदावा हो। याद रखो जो हक का साथ देते हैं सही बात कहते हैं ऐसे माहौल में अल्लाह उनको जाया और बर्बाद नहीं करेगा। ये नबी का औसाफ है मेरे भाइयों मुसलमानों, खिदमत खल्क में आगे बढ़ो, ये नबी की सीरत का पैगाम है। और खदीजा ने कहा आपके अंदर यह औसाफ है अल्लाह आपको जाया नहीं करेगा। आप भी अपने आप को जाये होने से बचाना चाहते हो खिदमत खल्क किया करो, अल्लाह आपको जाये नहीं करेगा। सीरत रसूल हर मसाइल का हल है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई। दात तबलीग का काम शुरू में 3 साल तक खुफिया तौर पर करते रहे। यह पैगाम है हर वक्त हर चीज अलल ऐलान नहीं बोलना है, कुछ चीजें हिकमत के साथ छुपाकर भी करना है। 3 साल के बाद नबी को हुक्म मिला फस्ता बिमा तो अमर, आए नबी आप अब डंके के चोट कहिए, आप अलल ऐलान कहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफा की पहाड़ी उस जमाने के मीडिया का इस्तेमाल किया, उस जमाने का स्टेज का इस्तेमाल किया। उस जमाने में पैगाम देना होता था तो क्या करते, सफा की पहाड़ी पर खड़े होकर सबको जमा करते। आपने उस जमाने के मीडिया का इस्तेमाल तो किया, मीडिया की गलतियों को छोड़ दिया। उस जमाने में सफा की पहाड़ी पे खड़े होकर अहम बात बतानी होती तो नंगे खड़े होते और कपड़ा हिला हिला कर कहते कि आओ अना नदीरुल उरियान, लोगों आ जाओ मैं नंगा डराने वाला, सब लोग काम छोड़ के आ जाते, बहुत अहम बात बताने वाले हैं। नबी ने कहा अना नदीरुल मुबीन, मैं खुल्ला डराने वाला हूं, नंगा नहीं खुल्ला डराने वाला। सारे लोग हाजिर हुए, आपने उनको तौहीद का पैगाम देने से पहले, यह अहम पैगाम है, तौहीद के पैगाम से पहले, फिर सुन लीजिए मैं खता नहीं कर रहा हूं,
होश के साथ कह रहा हूं, नबी तौहीद के पैगाम पेश करने से पहले अपनी सीरत और अखलाक को पेश किया। हाँ मुसलमानों, कहां हो आज? आज हमारे अखलाक किरदार कहां है? हां, नबी ने कहा लोगों बताओ, क्या तुमने मेरे 40 साल की जिंदगी को देखा है? 40 साल के 40 पन्नों में कोई दाग देखा, कोई धब्बा देखा, कोई चोरी देखी, डाका देखा, झूठ देखा, दगा देखा? नहीं देखा ना? सारे ने कहा हां, मां जर्रबना अलैकल कदीब कत्थू, हमने कभी आपको झूठ कहते हुए नहीं देखा। नबी ने अपनी सीरत को, अपने अखलाक को पहले पेश किया दावत तौहीद से पहले, उसके बाद आपने तौहीद का पैगाम पेश किया। अल्लाह अकबर। क्योंकि जिसके अखलाक अच्छे नहीं है उसकी दावत आगे नहीं बढ़ेगी। अखलाक से न तहरीर से मुमकिन, न तकरीर से मुमकिन, न तहरीर से मुमकिन, न तकरीर से मुमकिन। वो काम जो इंसान का किरदार करे हैं, किरदार को संभालो, किरदार बहुत जरूरी है मेरे भाइयों। हाजिर निगरामी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हक का पैगाम लेके आगे बढ़े, अब तो मुखालफतें होना है। हक बोलो तो मुखालफतें आएंगी, याद रखो, लेकिन डट के रहना है, जम के रहना है। दीन के खातिर दीन पे डटे रहना, अल्लाह के खातिर दीन पे जमे रहना। याद रखो, हर जमाने में इसकी मुखालफत हुई है, आज भी होगी, आगे भी होगी, कयामत तक ये सिलसिला चलता रहेगा। लेकिन दीन से दूरी नहीं, दीन बेजारी नहीं, दीन और ईमान की खातिर हमारी अगर आजमाइश हो, हमें और ज्यादा दीनदार बनना है, दीन बेजार नहीं बनना है। याद रखो, ये पैगाम है मेरे भाइयों। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी तकलीफें दी गई, सहाबा किराम को कितना सताया गया, लेकिन मक्के में आप सबर किए, अखलाक और किरदार के साथ दात तबलीग के पैगाम को आम करते रहे। हाँ, ये हमारा पैगाम है सीरत रसूल से। हमें क्या करना? पहले इकरा, दूसरा है क्या पढ़ना है? तौहीद को पढ़ना पढ़ाना है, उसके बाद ये जो तौहीद का पैगाम है, तीसरा अखलाक है, और चौथा तौहीद और अखलाक को आम करना है। ये चार चीजें हैं, दिमाग में रखिए, यही असल पैगाम है मेरे भाइयों। हाजरीन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में थे तो कभी आपने हथियार नहीं उठाया। सहाबा इकराम से कहा सबर करो, आपकी आंखों के सामने आले यासिर, यासिर यासिर को, अम्मार को, यानी बाप माँ बेटे औलाद को साथ में तकलीफ दी जाती थी। हजरत उस्मान को सताया गया, खब्बा बिन अर्थ को सताया गया, हजरत बिलाल को संगलाक वादियों में लिटाया गया, कैसी कैसी तकलीफें दी गई है, सब बर्दाश्त करते रहे। समाजी बाइकॉट हुआ, 3 साल तक पत्ते चबाकर वो जिंदगी गुजारे, यहां तक के उनके फजलात जानवरों की तरह हुआ करते थे। अल्लाह अकबर, ये बर्दाश्त की, याद रखो। उसके बाद इन्ना मअल उसर युसरा कब कहा? कब कहा? आप सूरह इंशिराह को पढ़ ले एक बार। अलम नशरह लका सदरक ववदअना अनका विजरक अल्लजी अनकद ज़हरक वरफअना लका ज़िक्रक। अलम नशरह, क्या हमने आपके सीने को नहीं खोला, आपकी पीठ से बोझ को नहीं हटाया? वो बोझ जो आपकी पीठ को तोड़ रहा था, यानी आप परेशान हाल थे मक्के के हालात और माहौल से, हमने उसको खत्म किया। कब? जब आप बर्दाश्त किए, तकलीफ को सहे, इकरा के पैगाम को आम किए, तौहीद के पैगाम को आम किए, अखलाक के तलवार से आपने मारा है, उसके बाद याद रखो सबर और अजीमत का आपने सबूत दिया है। उसके बाद वरफअना लका ज़िक्रक, हमने आपके मुकाम ऊंचा किया, आपके जिक्र को ऊंचा किया। आपका जिक्र इतना ऊंचा है, मैंने गुज़िश्ता जुमा अर्ज किया है कि आपका जिक्र कितना ऊंचा है। और इसके बाद कहा فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, तकलीफ के बाद आसानियां हैं, तकलीफ के बाद आसानियां हैं। उलामा लिखते हैं, याद रखो ग्रामेटिकल एतबार से, अल-उस्र यानी तंगी पर अलिफ लाम है, अलिफ लाम आ जाए तो पर्टिकुलर है, तकलीफें खास होती है, दो चार होती है, और जब अल्लाह ताला देना चाहता है सब पर फाड़ के देता है। आसानियों के दरवाजे नकीरा है, आम है। अल्लाह अकबर। अब देखो नबी की तकलीफ के बाद कैसे आसानी आती है, कैसे आसानी आती है। आपको परेशान किया, मारा गया, पीटा गया, बड़ी उम्मीद और आरजुओं के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये शोबे अबी तालीम में 3 साल के कैदुबंद की जिंदगी में, आपकी चहीती बीवी खदीजा बीमार हो गई, उम्र भी हुई थी, आपके चचा अबू तालिब बीमार होकर इंतकाल फरमा गए, आपके घर के बहुत बड़ी सपोर्टर थी खदीजा, आपका इंतकाल हुआ। आप उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाहर के बहुत बड़े एक पहाड़ की तरह थे अबू तालिब, दोनों का इंतकाल होते ही मक्के में कुफ्फार और मुशरिकीन के तकलीफों का पहाड़ टूट पड़ा और सैलाब उमड़ आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी आरजू और उम्मीद लगाकर मक्के से बाहर किस्मत आजमाई
رہنمائی کے لیے طائف گئے. اللہ اکبر. طائف کے لوگوں نے, اوباشوں نے آپ کو مار مار کے لہو لہان کر دیا, اتنے زیادہ آپ نے برداشت کیا, آپ بے ہوش ہو کے گر گئے. اللہ تعالیٰ کو جلال آ گیا, اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا نبی بہت ہو گیا ہے, حد ہو گئی ہے, اب تو قدرت کو جلال آ گیا ہے, اب دیکھو تنگی کا وقت ختم ہے, اب آپ کو میں انعامات سے دو چار کرنے والا ہوں. بتاؤ طائف والوں کو آن کے آن میں مسل دیتا ہوں, کچل دیتا ہوں. نبی نے کہا پتھر کھا کے دعا دینا, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے. پتھر کھا کے دعا دیے, گالی کھا کے دعائیں دیے ہیں, کہا کہ نہیں میں اپنی ذات کے لیے انتقام نہیں لیتا ہوں, یہ نہیں تو ان کی نسل ایمان قبول کرے گی, اسلام لائے گی. اللہ اکبر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آتے ہیں, واپس آنے کے بعد اب آپ کو یہ پیغام ملا کہ آپ ہجرت کر کے مدینہ جاؤ, ہجرت کر کے مدینہ گئے. اللہ اکبر. اس کے بعد دیکھو انعامات کا سلسلہ شروع ہو گیا. ہاں ایک مستحکم حکومت قائم ہو گئی, مسلمانوں کا روب و دبدبا ساری دنیا میں پھیلتا گیا, یہاں تک کہ ہر میدان میں کامیاب ہوتے چلے گئے. اللہ اکبر. پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے بعد دیکھو خدیجہ جب تک زندہ تھی آپ نے کوئی نکاح نہیں کیا ہے. آپ کے نکاح پر اعتراضات کرنے والوں یاد رکھو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے کے لوگوں نے پیشکش کی جب آپ جوان تھے, کہا کہ آپ کو اگر لڑکیاں چاہیے دے دیتے ہیں, دولت چاہیے دے دیتے, حکومت چاہیے دے دیتے, یہ دعوت و تبلیغ کا کام چھوڑو. ہاں سب دینے تیار ہوں گے, آج کے دنیا والے بھی, آج آپ کو بھی سب دینے تیار ہوں گے, آپ کو کیس سے بچا لیں گے, آپ کے غداری اور آپ کے مختلف طرح کے گناہوں کے اوپر پردہ ڈال دیں گے, وقتی طور پر یہ کریں گے. اللہ کے پاس جا کر کیا جواب دو گے؟ یہ پیشکش نبی کو بھی ہوئی ہے لیکن نبی نے ٹھکرا دیا کہ نہیں, ایک ہاتھ میں چاند دوسرے ہاتھ میں سورج لا کے رکھ دو گے تب بھی میں دعوت تبلیغ اور دعوت توحید کو چھوڑنے والا نہیں ہوں. آپ نے جتنے نکاح کیا ہے اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ مقصد ہے, یاد رکھو. ایک تو عمر درازی کی وجہ سے جن کے شوہروں کا انتقال ہو گیا تھا, وقت ناکافی اور نہ میں آپ کے سامنے عرض کرتا, ام حبیبہ سے آپ نے نکاح کیا, ام سلمہ سے نکاح کیا, اسی طرح سے صفیہ سے نکاح کیا, ان سب کے شوہروں کا انتقال ہو گیا تھا, کوئی پرسان حال نہیں ہے, چار کے ساتھ آپ نے نکاح اس لیے کیا ہے. پھر اس کے بعد یاد رکھیے کچھ ایسے بھی خواتین تھیں جن کو آپ نے سپورٹ کرنے کے لیے نکاح کیا, اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے ساتھ آپ کا نکاح اللہ نے کروایا ہے. اور ایک بات یاد رکھی آج لوگ اعتراض کرتے ہیں, مکے کے لوگ نبی کے پیچھے ہاتھ دھو کے نہیں ناہ دھو کے پڑے ہوئے تھے, ہے نا. کسی کافر مشرق نے اعتراض کیا کہ نبی نے, بہت اہم پتے کی بات بتانے جا رہا ہوں میں, غور کیجئے گا, مکے کے لوگ کفار و مشرکین آپ کے پیچھے ناہ دھو کے پڑے ہوئے تھے. ہر طرح کے اعتراضات, شاعر ہے, ساحر ہے, جادوگر ہے, مجنون ہے, پاگل ہے, یہ کیا کیا کہا, لیکن کسی نے حضرت عائشہ کے نکاح پر اعتراض کیا ہے؟ کیوں نہیں کیا؟ یہ عام بات تھی اس زمانے میں عام بات تھی. اور آپ جا کر تحقیق کرو, دیکھ لو, آج یہاں کے کچھ لوگوں نے جن کو اپنے پیشوا اور آقا بنا لیا ہے, ان کا نکاح ان کی بیوی کے ساتھ کتنی عمر میں ہوا آپ گوگل کر کے دیکھ لیں, انہی کے سور سے دیکھ لیں کتنی عمر میں نکاح ہوا ہے. ہاں ایک کی عمر 14 سال اور ایک کی عمر جو ہے 8 سال یا 9 سال. ہاں حضرت عائشہ کی عمر بھی 9 سال تھی, رخصت ہوئی. کیا معاملہ ہے بتاؤ, تمہارا تو یہ معاملہ ہے نا, آ کے دیکھ لو. اس لیے میرے بھائیو یاد رکھو, اسلام یہ کہتا ہے لا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ, جو دوسروں کو پکارتے ہیں اللہ کو چھوڑ کے ان کو گالی گلوچ مت کرو. ہم کسی مذہب والوں کو گالی گلوچ اور ان کے پیشاؤں کو نہیں کرتے ہیں, ہم تو صرف بتا رہے ہیں, آئینہ دکھا رہے ہیں کہ اس زمانے میں نہیں ابھی قریب کے زمانے تک بھی یہ عام سی بات تھی ایک سے زائد نکاح اور عمر میں تفاوت والا نکاح, اس پر کوئی اعتراض کیا ہی نہیں آج تک. یہ آج کل کے لوگوں کی بات ہے, کیونکہ آج کل تمہارے اندر یہ مسئلے ہیں, پرابلم ہے. خیر یہ الگ چیز ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں آئے, آپ کو انعامات سے ملے, اس کے بعد بہترین اسلام کو استحکام کرنے کے بعد آپ اس دنیا سے رخصت ہو گئے. اور گزشتہ بار ہم نے اس تعلق سے معلوم کیے ہیں یہ نبی کی سیرت ہے نا. اب آئیے نبی کی سیرت اور اس زمانے کے حالات اور آج کے یہ حالات, یہ جو دور ہیں ظاہری اعتبار سے بڑے ٹپ ٹاپ کا دور ہے, ترقی کا دور ہے. آج کے انسان
सितारों में कमंदे डाल रहे हैं, है ना, हवाओं में फिजाओं परिंदों की तरह उड़ रहे हैं, पानियों में मछलियों की तरह तैर रहे हैं, और समंदर के तह में जाके निकाह कर रहे हैं, आसमान के फिजाओं को चीर रहे हैं, और कहां कहां पर कमंदे डाल रहे हैं, सितारों में, सैयारों में, चांद में, कहां कहां पर पहुंच रहे हैं। लेकिन वो इंसान इंसान नहीं बन सका है। आज जानवरों की वजह से इंसान का कत्ले आम हो रहा है। ये कहां की इंसानियत है? आज किस दौर को आप क्या दौर कहोगे? फितने का दौर, बेहयाई का दौर, बेहिजाबी का दौर, जुल्म ज्यादती का दौर, जहालत का दौर, बदअकीदगी का दौर, और ये सूदखोरी का दौर, रहजानी का दौर, डाका डालने का दौर है, या ये एक दूसरे पर जुल्म का दौर है, फितने का दौर है, और सरताबी और सरकोबी का दौर है, ये नस्ल कुशी का दौर है, या औलाद कुशी का दौर है, शराबी का दौर है, जिनाकारों का अड्डा है। आप बताओ जितनी चीजें आप कह सकते हो, ये कौन सा दौर? हमको तो समझ में नहीं आ रहा मेरे भाइयों, ये कौन से दौर में हम आ गए हैं? जमाना आया है बेहिजाबी का, हाँ, कहां से कहां पहुंच गए हैं इंसान। लेकिन दुनिया के एतबार से तरक्की हम कर रहे हैं, लेकिन दीनी एतबार से कहां हैं? इंसानियत के एतबार से कहां हैं? समाजी और माशरत के एतबार से कहां हैं? आज के इन तमाम तरह के मसाइल का हल और सलूशन है तो नबी की सीरत में है। नबी की सीरत में है। नबी की सीरत के चार पैगाम, इकरा का पैगाम, पढ़ो पढ़ो। मामूली आम कुत्ता अगर मुंह में बर्तन में मुंह डाल दे, 7 मरतबा धोना पड़ेगा, लेकिन वो कुत्ता जिसके पास इल्म है उसको तुम रख सकते हो। अगर कुत्ते के पास इल्म आ जाए, उसका मुकाम आम कुत्तों से ऊंचा हो जाए, तो इंसान के पास इल्म आए तो मकाम ऊंचा होगा कि नहीं होगा? अल्लाह ने जब फरिश्तों से कहा इंसान बनाने जा रहा हूं, फरिश्तों ने कहा वो लोग फितना फसाद मचाएंगे, नबी ने कहा मैं इनको इल्म सिखाऊंगा, इल्म आएगा सारा फितना फसाद खत्म हो जाएगा। इल्म जिहालत सबसे बड़ी बीमारी है, और इल्म ये सबसे बेहतरीन इलाज है मेरे भाइयों। इल्म को मैदान में आगे बढ़े, क्या पढ़ना है? बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, अपने रब की पढ़ाई पढ़ो, वो पढ़ाई जिसके जरिए से रब की मारिफत हो। रब कौन होता है? जो हय्युल क़य्यूम है, जो जिंदा और जाबिद है, कभी जो मरता नहीं है, अस्समद अल अहद है, जो यूनिक है, जो किसी का मोहताज ना हो, वही रब होता है। लम यलिद व लम यूलद, जो जन्म ना लिया ना जन्म दिया है, वही रब होता है। जो बीमार पड़ता वो रब नहीं, जो वफात पा जाए वो रब नहीं, जिसको इल्म नहीं हर चीज का वो रब नहीं है, जो किसी का मोहताज हो जाए वो रब नहीं हो सकता है। याद रखो खालिक खालिक है, मखलूक मखलूक है, ये इस्लाम का पैगाम है। और याद रखो आज एक मुल्क दूसरे मुल्क के कानून को नहीं मानता, एक इंसान दूसरे इंसान के कानून को नहीं मानता, तो बताइए सारी दुनिया में अगर इत्तेहाद हो सकता है एक कानून के जरिए, और वह है अल्लाह का बनाया हुआ कानून और निजाम है, जिसमें किसी का इख्तलाफ नहीं है, हर वक्त हर जमाने के लिए, हर इंसान के लिए, हर जगह के लिए, हर रंग नस्ल के लिए, हर एक के लिए एक सा है, क्योंकि अल्लाह जानता है कौन सा पैगाम आम है। और वो पैगाम हमारे और आपके प्यारे आमीना के दुलारे दुर्र यतीम मोहम्मद अरबी बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में है। आप वो लेकर आए हैं, आपकी सीरत इंसान को दरपेश तमाम तरह के मसाइल का यह हल है मेरे भाई, इसी में सलूशन है, इसी में हल है। हमें चाहिए इसको लेके आगे बढ़े। तौहीद को जब मानता इंसान, वो सोचता है मेरा रब है, और वही वही सबसे अला कुल्ली शैइन कदीर है। याद रखिए आखिरत का तसव्वुर इंसान को गुनाहों से बचा लेता है। मुझे एक दिन अल्लाह के पास जाके जवाब देना पड़ेगा, हाँ, लेकिन आज अपने आप को पेशवा कहने वाले लोग कह रहे हैं ये आखिरत माखिरत कुछ नहीं है, कयामत कहां आएगी कुछ नहीं है। याद रखो इंसान जब गुजरता ना हद से आगे, शैतान से भी आगे बढ़ जाता है, और नेकियों में भी आगे जाए तो जो वो मलाइका से भी, फरिश्तों से भी आगे जा सकता है। इंसान अपने गुरूर और तकब्बुर में, यही फिरौन ने दावा किया था कौन रब्बुल आलमीन है, हाँ, तुम भी आज ओहदे के नशे में चूर होके ये कह रहे हो, कहां कयामत है, कहां कयामत आएगी, कब कयामत, आखिरत कुछ नहीं है। याद रखो इसी में हल है, नबी की सीरत का ये पैगाम है मेरे भाइयों। मैं आपके सामने आज ये रख रहा हूं, और इसी पैगाम की वजह से नबी की सीरत का ये मुकाम है कायनात में। अल्लाह अकबर, अगर किसी इंसान की सीरत की रब कायनात की कसम खाई है, वो है आपके और हमारे प्यारे आमिना के दुलारे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपकी ये सीरत का मुकाम है। कैसे? अल्लाह ताला ने कसम खाई, अल्लाह अकबर, सूरह हिजर
سورہ ہجر کی آخری آیتوں میں اللہ نے یہ پیغام دیا کہ لوگ تم پریشان رہتے ہو، پریشانیوں کا حل ہے اللہ کی عبادت و بندگی میں لگ جاؤ۔ اور نبی کی زندگی کی قسم کھا کے کہا، سورہ ہجر کی آیت نمبر 72، سورہ ہجر آیت نمبر 72 اللہ نے فرمایا، لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ۔ اے نبی، آپ کی عمر کی قسم، آپ کی سیرت کی قسم، آپ کی زندگی کی قسم، کائنات میں واحد انسان ہے، واحد انسان ہے جس کی سیرت کی قسم، جس کی عمر کی قسم رب کائنات نے کھائی ہے، کسی نبی کی قسم اللہ نے، ان کی سیرت کی قسم اللہ نے نہیں کھائی ہے۔ اللہ اکبر، یہ نبی کی سیرت ہے۔ اور اسی لیے رب کائنات نے نبی کے اخلاق کی گواہی دی ہے، انک لعلی خلق عظیم، آپ بہترین اونچے معیار پر ہیں اخلاق کے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خود اپنی سیرت کو نبوت کے دلیل کے طور پر پیش کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اگر اللہ تعالیٰ چاہتا، مَا تَلَوْتُهُ، میں یہ قرآن تلاوت کر کے نہ سناتا، میں نے کسی استاد کے پاس نہیں پڑھا، کوئی کتاب نہیں پڑھی ہے، یہ پیغام دے رہا ہوں تو یاد رکھو یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ وَلَا أَدْرَاكُمْ، اور تمہیں اس کا علم بھی نہیں ہوتا، یہ اللہ کی طرف سے ہے۔ لَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِ، یاد رکھو میں نے اپنی زندگی کا بہت بڑا حصہ تمہارے درمیان گزارا ہے۔ افلا تعقلون، کیا تم سمجھتے نہیں ہو؟ نبی نے اپنی سیرت کو دلیل کے طور پر پیش کیا ہے۔ اسی لیے اللہ نے ساری دنیا والوں کو پیغام دیا ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ، تمہارے لیے رسول اللہ میں بہترین نمونہ ہے۔ انسان کو درپیش تمام مسائل کا حل چاہتے ہو تو نبی کی سیرت کو اپناؤ، نبی کے کردار کو اپناؤ۔ یاد رکھو غیر بھی یہ کہنے پر مجبور ہے، اگر حکومت کرنا ہے تو عمر اور ابو بکر جیسے کرو، اور عمر اور ابو بکر نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شاگردی اختیار کی ہے اور انہی کے طرز پر وہ چلے ہیں۔ لہذا ہم سب کو یہ پیغام دیتے ہیں، رہتی دنیا کے لیے نبی ہیں، رول ماڈل ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اللہ کا بنایا ہوا نظام ہے، اسی پہ آ جاؤ۔ سارے نبیوں سے اقرار لیا گیا تو سارے نبیوں کے ماننے والے تم بھی اس میں آ جاؤ۔ یہی پیغام، اسی میں سلوشن ہے، اسی میں حل ہے، اسی میں سب کی فلاح اور بہبودی ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو ان کئی سنی باتوں کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے، ساری دنیا کے لوگوں کو سمجھنے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی ہر طرح کی پریشانی سے ان کو نجات دے، مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو دین و ایمان اہل و عیال کی حفاظت فرما۔ اللہ جو کچھ مانگنے سے رہ گئے اپنی شان سے نواز دے۔ دنیا میں جب تک اپنا ایمان و امان کے ساتھ رکھنا، خاتمہ بالخیر فرمانا، بیماروں کو شفائی کلی عطا فرمانا، جو رشتہ دار وفات پائے ہیں ان کی بال بال مغفرت فرما کے جنت الفردوس کے اعلیٰ علیین میں جگہ عنایت فرمانا، اور ان کے پسماندگان کو صبر دینا، اجر دینا، رشتے ٹوٹتے ہوئے رشتوں کو بحال کر دینا، جو رشتے کے لیے پریشان ہے رشتوں کو بحال کر دینا، اور خیر کا جوڑا نصیب فرما دینا۔ الہ العالمین، مقروض کے قرض کی ادائیگی راستہ نکال دینا، بے روزگاروں کو روزگاری نصیب فرما دینا، برسر روزگار لوگوں کی روزگاری میں برکت عطا فرما دینا، لا اولاد کو صاحب اولاد بنا دینا، اور صاحب اولاد کی اولاد کو نیک اور صالح بنا دینا۔ الہ العالمین، سارے مرد و خواتین جو ہیں موجود ہیں، سب کے دلوں کی جائز مرادوں کو، تمناؤں کو پورا فرما دینا، آمین۔ وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین۔